मोबाइल का अनबॉक्सिंग करते हैं। चलिए शुरू करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबा दें। चलिए शुरू करते हैं। और फिर यह थोड़ा कम बजट में है, आप सबको किन सकते हैं इसको। चलिए इससे मोबाइल निकलेगा। इसको ये मोबाइल है, ये मोबाइल निकलेगा। इससे फिंगरप्रिंट सेंसर है और 8 GB रैम, 16 GB रैम है। इंटर मेमोरी 8 GB है। ये ले सकते हैं, कम बजट वाले हो तो, कम पैसा हो तो ले सकते हैं। मैं चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन